मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तंजीलल अजीज़िर रहीम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दोस्तों, आज मंडी पे ना जो अच्छे बछड़े हैं ना तैयार, उनकी मालूमात करते हैं। लेकिन मंडी पे ना मैंने अपने फार्म के लिए एक बछड़ा भी ख़रीदारी की है, उसकी भी वीडियो देखते हैं। कौन सा खूबसूरत बछड़ा, मैंने पहले नंबर पे ये देख लें, इसकी वीडियो बनाते हैं। आगे चल के बड़े बड़े बछड़ों की ना वीडियो बनाते हैं। पहले नंबर पे ये बछड़ा है जो मैंने ख़रीदारी की है अपने फार्म के लिए। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बछड़ा है, ये देख लें। ये जो मैंने जितने का ख़रीदारी किया ना आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये मेरा अपने फार्म के लिए है माशाल्लाह। क्योंकि ये खूबसूरत बछड़ा जो मैंने ख़रीदारी किया ना, ये अपने फार्म पे और खूबसूरत पलाई भी चेक कर लें। इसका नखरा देखें। खादिम हुसैन चौके तक दे से कूड़ना हाँ बड़ा वीआईपी गाबा है, भूरा गाबा है, अमानुल्लाह बलोच के दे से हाँ खानदानी गाबा है, खानदानी गाबा है। वेरी गुड, बहुत ही खूबसूरत बछड़ा दोस्तों हमने खरीदारी की है 1,25,000 रुपये का। बहुत खूबसूरत बछड़ा है यार माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये भी तैयार बछड़ा है, बहुत खूबसूरत। अदा एक खीरा ढूंढा है, खीरा पैसे चौके मंगता पीने माशाल्लाह। भाई बता रहा है इसकी डिमांड जो है ना 2.5 लाख रुपया। दांतों में खीरा है। बछड़े का रुख चेक करें, कलर चेक करें, इसका प्रिंट चेक करें इसका माशाल्लाह। धुंध बहुत ज़्यादा है। आदमी जो है ना मंडी पे बहुत कम आए हुए हैं, क्योंकि मंडी पे ना जानवर जो है ना कम है और व्यापारी भी बहुत कम है। $2,10,000 रुपये इसकी डिमांड है। बछड़ा बहुत खूबसूरत है यार। ये भी दोस्तों तैयार बछड़ा है माशाल्लाह। कलर क्वालिटी चेक करें। आज जो वीडियो है ना धुंधली है, क्योंकि आज धुंध है, बहुत स्मोक है, बहुत स्मोक है यार। आज से भी बच्चे चौके मंगता भी सोना 15 लाख सर्दी का असर ही होते है, पक्की गाल है। सर्दी का असर होंगे ना जेरे बंदे देते वही में पट्टा खड़ा होंगे। ये कुछ चाह पी लो, नाश्ता करो, नहीं तो हाथ जो वेस वे गाटे पोस वे जो माशाल्लाह। 1,30,000 रुपया बता रहा है इसकी डिमांड है यार। 1,35,000 चाचा ऊंधे जो है मंगता भी 1,80,000 ए चाचा मिलन दे फिर है। ये बछड़ा जो है ना अभी खीरा है, डिमांड है इसकी 1,80,000 रुपया माशाल्लाह। बछड़ा भी ज़बरदस्त है, खूबसूरत है। ये तैयार बछड़े हैं यार। हाँ था पलाई चेक कर रहे हैं इसकी। आज वीडियो जो है ना वो धुंधली होगी इंशाल्लाह, लेकिन होगी अच्छी। माशाल्लाह ये बछड़ा चेक करें, ये भी ज़बरदस्त बछड़ा है। आज से भी ने चौके पैसे मंगते पियो 8.5 लाख 3.5 लाख रुपया इसकी डिमांड। मतलब खीरा ढूंढा है चाचा, 2 दांत है यार। अच्छा माशाल्लाह 3.5 लाख के दांतों में 2 है। बछड़ा चेक करना। माशाल्लाह ये बछड़ा चेक करें, बहुत ज़बरदस्त बछड़ा है। खीरा ढूंढा है चाचा, खीरा पैसे सोने सोने मांगा जी। खीरा बछड़ा है, डिमांड इसकी है 2,10,000 रुपया माशाल्लाह। चाचा फता सही सही दसा मरना यकी है, रेट चंगा होना चाहिए है ना। हाँ ठीक है। हाँ कूड़ नहीं मारना मंडी ते आते।
पलाई इसकी चेक करें, माशाल्लाह। माशाल्लाह दोस्तों, ये जो है ना क्रास बछड़ा है, ज़बरदस्त बछड़ा है। अदो इन्हें सुने सुने पैसे 1,60,000। सुभान अल्लाह, 1,60,000 रुपये इसकी डिमांड है यार। बछड़े का चेक करें, पलाई है इसकी, अच्छी पलाई है माशाल्लाह। ये फ्रीजन क्रास है जी, वाह वाह। ठीक है, डाढ़ा रखवाई व्यापार दे, हाँ व्यापार दे माशाल्लाह। ये ठहरा हुआ है ये बछड़ा, इसकी भी मालूमात कर लेते हैं भाई के पास। हाँ जी, इन्हें सोने सोने पैसे दसा आंदा 2,20,000 खीरा डूंदा। खीरा आज बछड़े जो है ना खीरे मंडी पे आए हुए हैं यार। 2,20,000 रुपये इसकी डिमांड बता रहे हैं। बछड़े खीरे हैं, लेकिन कलर क्वालिटी अच्छा है, चीज़ बहुत ज़बरदस्त है। कम्मल झालर हर चीज़ के अंदर ज़बरदस्त बछड़ा है ये। स्मोक बहुत ज़्यादा है। वीडियो आज जो है ना धुंधली होगी, अच्छी नहीं होगी। उससे पहले माजरत कर रहा हूँ, क्योंकि आज जो है ना स्मोक बहुत ज़्यादा है यार। पहले ही चेक कर रहे हैं इसकी, सुभान अल्लाह। वाह वाह, ये है सूरजमुखी बछड़ा, वाह वाह ते वाह वाह। चाचा इन्हें सोने सोने पैसे दसे न पीऊँ, सुभान अल्लाह। अंकल को देख लें, स्मोक भी देख लें, धुंध भी देख लें, लेकिन इनकी हिम्मत है। सुबह सुबह उठते हैं, मंडियों पे आते हैं, कारोबार करते हैं। डिमांड है 2,70,000। वाह वाह। खीरा ढूंढा चाचा, अभी बछड़ा खीरा है यार माशाल्लाह। इसकी आंखें वगैरह भी चेक कर सकते हैं, फुल सूरजमुखी है। इमें ना चाचा, सूरजमुखी, सुभान अल्लाह। बछड़े का डिमांड है 2,70,000। दांतों में खीरा है, बछड़ा बहुत ज़बरदस्त है, वाह वाह। ऐसे भी ने सोने सोने पैसे दसा दे। हाँ पैसे दसा मामा मोर पैसे 3 लाख पूरा दंते चौगए। हाँ चौगा हो से दांतों में 4 है। डिमांड है इसकी 3 लाख पूरा 3 लाख। ये रेडी दबा हुआ है आज काबड़ा खड़े। हाँ हाँ हाँ। ए इंका बे दी वीडियो बनानी है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हाँ जी, बच्चे दे पैसे दसा चाचा, पैसे दसा इंदे खीरा डूंदा, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। 2,60,000 कुछ रियायत, वेरी गुड माशाल्लाह, मेहरबान, वाह वाह।